यहाँ तक। कब से दर्द है? 2-2.5 साल से। 2-2.5 साल हो गए? हाँ, 2022 से। कैसे हुआ था दर्द? सुतल थे तो सुतले सुतले हुआ था। अचानक ये वाला, यहाँ वाला जो गर्दन वाला सिर नहीं इधर उधर होता, वही प्रकार का हुआ। उसके बाद फिर क्लियर नहीं हुआ। धीरे जगह दिखाए हैं। यहाँ से आपका प्रॉब्लम, ये वाला भी प्रॉब्लम है। S4 S5 में भी प्रॉब्लम है, S1 में भी प्रॉब्लम है। ये वाला देखिए, ये देखो यहाँ से प्रॉब्लम है इनका, और यहाँ से प्रॉब्लम है इनका। ठीक है, ये भी प्रॉब्लम है थोड़ा सा। ये तो प्रॉब्लम है ही है, देखो। अच्छा भाई, ऐसे करते हैं। जो है ऐसे हो जाता है। लंबा सांस लीजिए, एक बार छोड़िए, कुछ नहीं करना है, ठीक है। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, बस। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, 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 MRI वगैरह करवाएं कुछ? क्या है उसमें? है चलिए, करोट लीजिए तो मेरे तरफ। लंबा सांस लीजिए, एक बार छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, ये कितना छोटा है, ये कितना बड़ा है, देखिए सर, ठीक है।
कर दें। अब देखिए, ठीक है, क्लियर है। छोड़िए, समझ लीजिए। हाँ, ठीक है, ठीक है। हाँ, है वो ठीक। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। बस पैर सीधा रखिए एकदम। करवट लेकर के उठिएगा सर। छोड़िए। मुंडी मत झुकाइए, सीधा रखिए, इसको सीधा रखना, ठीक है। चलने में तो आराम लग रहा है। नहीं, झुकने में दर्द हुआ अभी? हाँ, झुकने में दर्द होता था, अभी उतना नहीं झुक पाते थे पहले, जितना अभी जैसे झुक रहे हैं ना, उतना नहीं झुक पाते थे। है, आराम हुआ है कुछ, फिर पूरा ठीक हो जाएगा तो मिठाई तो फिक्स है। तो परेशान हुए। कितना परसेंट अभी आराम लग रहा है आपको? नहीं, अभी तो आराम है, अभी आराम है, अभी 50% से प्लस आराम है। सबसे ज्यादा दर्द सुबह ही करता है सर, भोरे जब वो सूत के उठता सुबह है। एक्सरसाइज करना आपको, ठीक है, मैं बता देता हूँ एक्सरसाइज, वो कंटिन्यू कीजिए आप। गर्दन देखिए, गर्दन गर्दन, हाँ हाँ, कैसा? गर्दन ठीक है, ठीक है, आराम लग रहा है। हाँ, अपर बॉडी में जो, अपर बैक में जो था इसमें, यहाँ यहाँ वाला आराम लग रहा है, ये जो बीच में था ना, बीच वाला आराम लग रहा है। ठीक है, क्लियर है। चलिए ठीक है।